बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के लिए चीन का बेहतरीन तोहफा। प्यारे दोस्त, चीन की तरफ से पाकिस्तान को किस बेहतरीन तोहफे से नवाजा जा रहा है, आज मैं आपको इसके बारे में आगाह करते हुए आप सब दोस्तों को इस खुशी में शामिल कर रहा हूँ। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप सब इस चैनल तख्लीक टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी तमाम आने वाली दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस की अपडेट्स आपको बआसानी मिल सकें। पाक चीन दोस्ती जिंदाबाद। दोस्तों, मुझे ये कहने की ज़रूरत नहीं कि क्या आप जानते हैं, यकीनन आप अच्छी तरह से जानते हैं। अगर अपने प्यारे दोस्त चीन का नाम भी हमारे लब पर आए तो कैसी दिली खुशी महसूस होती है, और क्यों ना हो। क्या ऐसा एहसास और प्यार इस खित्ते ज़मीन पर कहीं और नज़र आया? कहीं किसी ने ऐसी अपनी मोहब्बत का इजहार किया कि आपको निहायत कीमती तोहफा देने का इरादा किया, वो भी ऐसे हालात और मौक़ा पर जबकि आपका रिवायती दुश्मन हिंदुस्तान आपके सब्र और जज्बा हुब्बुल वतनी को ललकार रहा है, जो कि उसकी भूल और पागलपन का सबूत है। क्यों? इसलिए कि गुज़िश्ता बदतरीन शिकस्त का वक्त मूजी को याद नहीं और अपने सीनियर्स की बनी गत उसने देखी नहीं, वरना ये हिटलर का बेटा बनने की कोशिश ना करता और ना ही कश्मीर को इंसानियत सोच बर्बरियत और जाहिलियत का नमूना बनाता। फ्रेंड्स, I would like to advise this Indian Hitler, don't follow the Nazism and try to be just human. Narendra Modi, you are an unwanted idol of the region. You better open your eyes and see what the loving friends of Pakistan doing for Pakistan and its armed forces as the gifts of love and admiration souveniring from far and wide for the forces of Pakistan and for the heroes like Major General Asif Ghafoor and the commanding personnels. यही तो इसकी मिसाल आपके सामने है। प्यारे दोस्त, चीन ने पाकिस्तान के लिए स्पेशली पाकिस्तान की बहरी अस्करी ताकत को रीइंफोर्स करने की ख्वाहिश जाहिर की है, और तोहफा यही है कि पाकिस्तान को तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज़ फराहम करने का फैसला किया है। पड़ोसी मुल्क बतौर इत्तहादी और करीबी दोस्त पाकिस्तान को भारत के मुकाबले में दिफाई तौर पर मजबूत से मजबूत तर बनाने के ख्वाहिशमंद। चीन जहां सी पैक मनसूबे के ज़रिए पाकिस्तान को दुनिया की बड़ी इक़्तिसादी क़ुव्वत बनने के लिए मदद फराहम कर रहा है, वहीं चीन पाकिस्तान को दुनिया की बड़ी और मजबूत तरीन दिफाई क़ुव्वत बनने के लिए मुसलसल मुआवनत फराहम कर रहा है। इस सिलसिले में अब चीन ने एक ज़बरदस्त फ़ैसला किया है। चीन पाकिस्तान के साथ अपनी तारीख का सबसे बड़ा मुआहदा करने जा रहा है। चीन ने पाकिस्तान की दिफाई क़ुव्वत ख़ासकर बहरी दिफाई उमूर में इजाफे के लिए बड़ा फ़ैसला किया है। चीन ने पाकिस्तान को अपना पहला तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज़ फराहम करने का फ़ैसला किया है। पाक बहरिया अब तक तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज़ से महरूम है, जबकि भारत की बहरिया के पास तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज़ की सहूलत मौजूद है। इस सूरत हाल में चीन ने पाकिस्तान की मदद का फ़ैसला किया है। चीन ने चंद बरस कबल ही अपना पहला तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज़ तैयार किया था। चीन का तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज़ 2012 से ऑपरेशनल है और दुनिया के बेहतरीन तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज़ों में से एक तस्वुर किया जाता है। क्योंकि चीन अब तक मज़ीद तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज़ तैयार कर रहा है, इसलिए भी चीन ने अपना पहला तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज़ पाकिस्तान के हवाले करने का फ़ैसला किया है। बताया गया है मुमकिन तौर पर चीन का तैयारा बरदार जंगी बहरी जहाज़ 2020 तक पाक बहरिया का बाकायदा हिस्सा बन जाएगा। चीन अपने पहले तैयारा बरदार जंगी जहाज़ को अपग्रेड करने के बाद पाकिस्तान के हवाले करेगा, जबकि दूसरी जानिब चीन पाकिस्तान को जदीद जंगी बहरी जहाज़ और आबदोज़ें भी फराहम करेगा। चीन और पाकिस्तान के दरमियान इस दिफाई मुआहदे की खबर ने पाकिस्तान के दुश्मनों, ख़ास तौर पर भारत के होश उड़ा दिए हैं। आप सब इस चैनल तख्लीक टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी तमाम आने वाली दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस की अपडेट्स आपको बआसानी मिल सकें।